ए सोच ना मार दे। हेलो दोस्तों, राम राम। मेरी तरफ से सभी को प्रणाम। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करते हैं आप सभी सेहतमंद एवं फिट होंगे। आज फिर एक छोटी सी कोशिश बेजुबानों के लिए। मैं तो नहीं हूँ इंसानों में, बिकता हूँ मैं तो इन दुकानों में। मैं तो नहीं हूँ इंसानों में, बिकता हूँ मैं तो इन दुकानों में। दुनिया बनाई मैंने हाथों से, मिट्टी से नहीं जज्बातों से। फिर रहा हूँ ढूंढता मेरे निशान। ए सोच ना मार दे। खाओ खाओ, दबा के खाओ।